आज की फुल डिटेल वीडियो होने वाली है हमारे फ्यूल इंजेक्शन क्लीनर के ऊपर, जो कि एक हमारे फ्यूल एडिटिव्स हैं। पेट्रोल और डीजल कार दोनों में यूज होते हैं, बट दोनों में अलग अलग यूज होते हैं। यूज करना बहुत ही सिंपल है। आपको अपनी कार का फ्यूल टैंक फुल कराना है और एक बोतल या फिर एक कैन को उसके अंदर पोर कर देना है। फ्यूल में मिक्स होने के बाद अपना फ्यूल इंजेक्शन क्लीनर इंजेक्टर तक पहुंच जाता है। अब इंजेक्टर का काम क्या होता है, जिसके लिए फ्यूल इंजेक्शन क्लीनर बनाया गया है, वो मैं आपको बता देता हूं। जो हमारा फ्यूल होता है उसको स्प्रे करना, छोटी छोटी मिस्ट फॉर्म में कन्वर्ट करना। जो छोटे छोटे ड्रॉप्स होते हैं वो एयर में अच्छे से मिक्स हो जाए ताकि अच्छे से बर्न हो सके, जिससे आपको एक अच्छी पावर और माइलेज देखने को मिल सके। अब आपके साथ कुछ रीजन शेयर करते हैं जिससे आपका जो इंजेक्टर है ब्लॉक होता है। लो क्वालिटी फ्यूल, कार्बन डिपॉजिट, ड्राइनेस, ओवरहीटिंग, मॉइस्चर। इन रीजंस की वजह से जो हमारा इंजेक्टर है वो चोक या फिर ब्लॉक हो जाता है, जिसकी वजह से हमें लो पिकअप, मिसफायर और कम एवरेज जैसी प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती हैं। अब जो ये हमारे फ्यूल इंजेक्शन क्लीनर होते हैं, इनका काम सिर्फ इंजेक्टर क्लीन करने के बाद नहीं रुकता। उसके बाद आप देख सकते हो स्प्रे करने के बाद जो इनलेट वाल है उसके ऊपर स्प्रे जाती है, इनलेट वॉल को क्लीन करता है। उसके बाद कंबस्टन चैम्बर को क्लीन करता है। पिस्टन के जो हेड होता है उसको क्लीन करने के बाद, बर्न होने के बाद आउटलेट वाल्व के थ्रू पास होके एग्जॉस्ट के थ्रू निकल जाता है। एक बात मैं आपको क्लियर करना चाहूंगा, जो हमारे जीडीआई इंजन होते हैं और टर्बो इंजन होते हैं उसमें ये इनटेक वाल्व को क्लीन नहीं करता है, क्योंकि उसमें फ्यूल डायरेक्ट इंजेक्ट होता है हमारे कंप्रेशन चैम्बर के अंदर। बात करें कितने किलोमीटर के बाद आपको फ्यूल इंजेक्शन क्लीनर का यूज करना चाहिए, तो आपको हर 10,000 किलोमीटर कंप्लीट करने के बाद एक कैन अपने फ्यूल टैंक को फुल कराने के बाद डाल लेनी चाहिए। अब मैं आपके साथ अपना पर्सनल एक्सपीरियंस शेयर करता हूं जो इन प्रोडक्ट्स का रहा है। तो भाई टैंक फुल करा लिया है हमने। अब जो इसकी रीडिंग आ रही है 12.7 किलोमीटर पर लीटर आपकी एवरेज दिखा रहा है। आज भी एवरेज गाड़ी की मेंटेन है या नहीं है। तो भाई अपनी कार ड्राइव हो चुकी है 99,000 के अराउंड। मैं आपको पूरी डिटेल बताता हूँ 99,000 तक का रिकॉर्ड। फर्स्ट जो इसके 30,000 थे वो सिर्फ हमने पेट्रोल पे ड्राइव करी। अगर आप हाईवे पे बात करें माइलेज की, तो ये हमें माइलेज देती थी 17.5। अगर आप 2000 आरपीएम को क्रॉस नहीं कर रहे, 80 और 90 की स्पीड में चला रहे हो। अगर आप 3000 आरपीएम पे ड्राइव करते हो तो इसकी माइलेज हो जाती थी 16 किलोमीटर पर लीटर। और अगर सिटी और हाईवे की राइड करें तो 14 से 15 के बीच में आती थी। लेकिन 30,000 पर हमने इसके अंदर सीएनजी ऐड करवाई और सीएनजी प्लस पेट्रोल मिक्स फ्यूल में हमने 60,000 किलोमीटर तक चलाई। लेकिन 60,000 के अप्रोक्स मैंने कुछ टाइम इसको रेगुलर पेट्रोल में चलाया तो इसकी मुझे माइलेज में ड्रॉप देखने को मिला। जो 17.5 मैक्सिमम थी वो कम होकर 15 आ गई, मतलब 2.5 किलोमीटर पर लीटर का ड्रॉप मुझे देखने को मिला। और थोड़ा सा पिकअप भी गिर गया था गाड़ी का, काफी टाइम से सीएनजी पे भी यूज हो रही थी। तब 60,000 किलोमीटर पे हमने यूज करा था लिक्वी मोली की तरफ से आने वाला फ्यूल इंजेक्टर क्लीनर। इसका रिस्पॉन्स मुझे काफी अच्छा देखने को मिला। एक टैंक के अंदर ही 2 किलोमीटर पर लीटर की एवरेज ड्रॉप हो गई थी, वो वापिस से कवर हो चुकी थी। उसके बाद से भाई मैं रेगुलर इंजेक्टर क्लीनर को यूज कर रहा हूँ हर 10,000 किलोमीटर के बाद। ब्रांड्स की बात करें तो मैंने पहले 60,000 पे करा था लिक्वी मोली, 70 पे करा था एसटीपी, 80 पे किया था एब्रो और 90 पे किया था एडल्यूब का। चारों अच्छे थे। चारों में से बेस्ट की बात करें, अगर प्राइस किसी को कम चाहिए तो भाई एडल्यूब इंडियन प्रोडक्ट है। ये देख सकते हैं फॉर्मुलेशन मेड इन जर्मनी, लेकिन मेड इन इंडिया प्रोडक्ट है। काफी अच्छा रिस्पॉन्स था, 300 रुपए का मिल गया था। और लिक्वी मोली 700 रुपए का मिला था। ये प्रॉपर मेड इन जर्मनी है। इसका थोड़ा सा प्रीमियम रिजल्ट मुझे देखने को मिला है। अगर किसी भाई की डीजल कार है तो उसके लिए अलग आएंगे। पेट्रोल और डीजल दोनों ब्रांड्स के लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, वहां से आप जाके परचेस कर सकते हो। मैं आपके साथ जो इसका लास्ट ट्रिप है वो भी शेयर कर देता हूं, जो कि 1400 किलोमीटर का था, जिसमें से 800 किलोमीटर तो प्रॉपर एक्सप्रेसवे था, जिसमें 3000 आरपीएम पे 120 की स्पीड पे मोस्टली ड्राइव किया गया था। अगर टैंक टू टैंक मैं आपको इसकी माइलेज बताऊं तो 16.25 की माइलेज मुझे देखने को मिली। लेकिन फिलहाल जो रीडिंग शो हो रही है वो जैसे ट्रिप से आने के बाद थोड़ी बहुत लोकल ड्राइव हुई है, तब इसकी जो माइलेज है ड्रॉप हो गई है, वो हो गई है 14.9। तो ओवरऑल मिला के मैं ये कहना चाहूंगा 1 लाख गाड़ी चल चुकी है, आपके सामने है। ठीक है, सीएनजी भी ऐड है, सीएनजी प्लस पेट्रोल दोनों में ड्राइव होती है। आज भी इसकी वही माइलेज है जो कि एक नई गाड़ी की स्टार्टिंग में थी। तो मेरे हिसाब से गाड़ी पूरी मेंटेन है एवरेज के मामले में। और साथ ही साथ पिकअप और परफॉर्मेंस की बात करें तो जो 60,000 के अराउंड थोड़ी सी ड्रॉप हो गई थी वो भी कवर हो चुकी है। तो भाई मेरी तरफ से सजेशन रहेगा कि आप जब भी 10,000 किलोमीटर ड्राइव करो उसके बाद फ्यूल इंजेक्टर क्लीनर का यूज करो। वो आपके ऊपर डिपेंड है आप कौन सी ब्रांड का लेना चाहते हैं। मेरी तरफ से ये दोनों ब्रांड आपको सजेस्ट है। आपको माइलेज परफॉर्मेंस में थोड़ा बहुत इंप्रूवमेंट देखने को जरूर मिलेगा। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं भाई लोगों से नेक्स्ट वीडियो में।